फ्रेंड, और आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगी। ये मैंने मंगाया है अमेजोन से, अगारो कंपनी का है फेशियल स्टीमर। और इसको आप जैसे जुकाम वगैरह होता है, सर्दी वगैरह, तो इसमें भी इस्तेमाल कर सकते हो आप इसको। और इसको कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको सारा दिखाऊंगी भी, तो आप बने रहिए वीडियो में। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। स्टीम मंगाई थी अमेजोन से, इसको आपको दिखाती हूँ, आज ही आई है। इससे आप फेशियल वगैरह करते हो ना, तो पहले स्टीम लेते हैं ना, वो भी आप इससे ले सकते हो। और भाप के लिए होता है, तो जुकाम वगैरह सर्दी वगैरह होती है। इसमें आपको वो दिखा देखने में तो काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी बढ़िया भी है। अगर आप लेना चाहो तो इसका भी लिंक मैं दे दूंगी अपनी वीडियो में बॉक्स में, आप देख सकते हैं, वहाँ से आप ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया है। और कैसे इस्तेमाल करना है इसको मैं आपको दिखा दूंगी। और बाकी इसमें सब कुछ लिखा होता है। एक वाटर टैंक होता है, इसमें पानी भर देते हैं। इसमें मैंने पानी भर दिया है, ये देखिए। और फिर इसका ये ढक्कन है, इसको इस तरह से बंद करना है। कस के बंद कर देना है इसको, और फिर इसको इस तरह से फिट कर देना है। और एक कॉटन है, इसमें जैसे आप भाप वगैरह लेना चाहते हो, अगर आपको जुकाम वगैरह है तो आप दवाई डालते हैं, तो इसमें आप दवाई डाल के और इसमें फिट कर देना है, फिर आप भाप ले सकते हैं। स्टीम कैसे निकली वो मैं आपको दिखाती हूँ अभी। इसको प्लग में लगाते हैं, रुक दो। मैंने प्लग लगा दिया और इस बटन को ऑन करना है इस तरह से दाब के। इसमें थोड़ी देर बाद लाइट जलेगी और ये देखिए इसमें लाइट भी जल गई है, आप देख सकते हैं लाइट जल रही है इसमें। और इसमें अभी कुछ मिनट बाद इसमें अभी भाप निकलना स्टार्ट होगी, वो मैं आपको दिखाती हूँ अभी। और ये देखिए भाप निकलना स्टार्ट हो गया, आप देख सकते हैं।